आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। शायद यही बात पाकिस्तान की आवाम को याद आई होगी, क्योंकि हाल ही में राजस्थान के जैसलमेर में पोखरान फील्ड फायरिंग रेंज में इंडियन आर्मी एक्सरसाइज के दौरान 3 सरफेस टू एयर मिसाइल्स मिसफायर कर गए ड्यू टू सम टेक्निकल ग्लिचेस। अकॉर्डिंग टू इंफॉर्मेशन 3 मिसाइल्स आउट ऑफ कंट्रोल होके पास के ही खेत में जाकर गिर गए, क्रिएटिंग अ लाउड नॉइज। फॉर्चुनेटली कोई भी जान माल का नुकसान नहीं हुआ, बट पाकिस्तान की चिंता बढ़ गई क्योंकि कभी फिर से ब्रह्मोस तो मिसफायर नहीं कर गया। वैसे आपका क्या सोचना है, बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। जय हिंद।